नमस्कार दोस्तों, कपिल एग्रीकल्चर वीडियो में आपका स्वागत है। आज इस आइसर ट्रैक्टर का एवरेज लेंगे कि 6 मिनट में कितना तेल ले रहा। इसकी टंकी देखो फुल कर दी और इसे 6 मिनट चलाएंगे। और इसका 8 खुरकों का टिलर है इसके पीछे। इसका एवरेज देखेंगे कैसा है, कितना तेल ले रहा है। यू चलो भाई करो स्टार्ट, इसका करो स्टार्ट। तेल कहाँ तक ये रखा है यू? इसने तो प्रदूषण फैला दिया। भाई ऐसा ट्रैक्टर है, छोटा ट्रैक्टर है। बारिश कहीं बारिश होगी, गिल्ला खेत था। ओए राउंड राउंड घुमा ले, राउंड राउंड घुमा ले। बढ़िया ढीला चलाया भाई। बंद करता, बंद करता ट्रैक्टर, बंद करता ट्रैक्टर, बंद करते। बंद कर दो भाई ट्रैक्टर। देखेंगे भाई जैसे ने कितना तेल लिया। लाओ भाई तेल लाओ रे, तेल लाओ। गरम तो होगा ना फटी लाइए बस भी नहीं खाओ। अरे तो सच्ची देखेंगे साफ सा कितना लगा देगा भाई, ये बता लगा। हाँ भाई तेल तो मिल गया वैसे, मत लगा टंकी दिखाई रहा एक बार। चले जा रहे इसमें भी अब पूरी सही थी ना, मम्मा ने पूरी तैयार कर दी थी। 3 से अमल कर लो। हाँ 3 से अमल करेंगे इसमें। देखो भाई
पूरा 300 ml से भी कुछ फालतू ही है। हाँ, ऐसा। देखते हैं भाई कितना सा है। देखेंगे भाई कितना होगा। बिना हिलाए इसकी टंकी भरी थी भाई। भाई तो पूरा होगा 300 तो, और भी आ सके। दे रहा मोनू दूसरा और। 100 ml हो रहा वो। देखे भाई कितना होगा। 200 ml होगा जी। सोता तो ज्यादा होगा मोनू, उसमें लगे हिला हुआ ना भाई। सही है हाँ। अरे हिला नहीं गया यार, तो सही नहीं है क्या, देखिए अब 200 हो गया। 200 है पूरा। इतना भाई यू बच गया 100 ml से ऊपर ज्यादा बच गया यू। 100 ml। यू 125 ml बच गया, कम से कम 125 ml है यू भाई। 100 ml तो ऊपर बच गया और इसका लगभग इसने 6 मिनट में 375 ml तेल लिया। और इसका घंटे का हिसाब आ रहा 3.25 लीटर का। 1 घंटे 3.25 लीटर तेल रहा ये 7 सर। पर इसकी जितनी भी कैपेसिटी थी टिलर की वो पूरा डल रहा। चलो भाई ठीक है भाई, धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना।